हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हमें ये एलजी की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन 10 साल पुरानी, 10 से 12 साल शायद, 100% ड्रायर मशीन ब्लोअर के साथ आती है ना, वो फिक्स करना है कोई कस्टमर के घर को। देख सकती हैं पूरा खोल कर रखे थे। ड्रम सर्विस करना था, उसके वास्ते कस्टमर बुलाई तो